अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सैयद अजीम शराजी, अलमोइज होम्यो क्लिनिक एबटाबाद से। व्यूवर्स, आज का टॉपिक है हुपम कफ यानी काली खांसी। तारीफ: काली खांसी एक मतदी बीमारी है। इसमें मरीज को खांसी के दौरे पड़ते हैं। मरीज एक लंबा सांस अंदर की तरफ लेता है, जिसकी वजह से एक खास किस्म की आवाज़ निकलती है, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हुप कहते हैं। इस हुप की वजह से इस बीमारी का नाम हुपिंग कफ रखा गया है। हुपिंग कफ की कुछ वजूहात मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर 1, काली खांसी एक खास किस्म के बैक्टीरिया की वजह से होती है, जिसका नाम बार्डिटिला पेरिटोसिस है। नंबर 2, ये बैक्टीरिया मरीज के थूकने, खांसने और छींकने से हवा में फैल जाता है, जिसकी वजह से दूसरे लोग भी इस बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। नंबर 3, अमूमन काली खांसी 5 साल से कम उम्र बच्चों में ज्यादा होती है। यह मौसम सरमा के आखिर में या मौसम बहार के शुरू में फैलती है। नंबर 4, जरासीम के जिस्म में दाखिल होने के 7 से 17 दिन के अंदर बीमारी की अलामात ज़ाहिर होने लगती हैं। अब मैं आपको हुपिंग कफ यानी काली खांसी की कुछ अलामात बता रहा हूँ। नंबर 1, शुरू में मरीज को नज़ला और ज़ुकाम की शिकायत होती है। नंबर 2, मरीज की आंखों से पानी बहने लगता है। नंबर 3, मरीज की भूख खत्म होने लगती है। नंबर 4, मरीज सुस्त हो जाता है। नंबर 5, इब्तदा में यह खांसी रात के वक्त हुआ करती है, लेकिन कुछ दिन गुजरने के बाद यह खांसी सुबह भी होने लगती है। नंबर 6, काली खांसी आम तौर पर दौरे की शक्ल में होती है। नंबर 7, काली खांसी के दौरे के दौरान कभी कभी उल्टियां भी आती हैं। नंबर 8, मरीज 10-15 मिनट खांसता है, फिर एक लंबी सांस लेता है, जिसकी वजह से एक खास किस्म की आवाज़ हूप निकलती है, जो इस बीमारी की रहनुमा अलामत है। नंबर 9, खांसी के दौरान मरीज का चेहरा सुर्ख, आंखें नुमायां और जुबान बाहर निकल आती है। नंबर 10, इस खांसी में बलगम भी खारिज होती है। नंबर 11, बीमारी शुरू होने के 4 हफ्तों के बाद इसकी शिद्दत में कमी आ जाती है। अब मैं आपको हुपिंग कफ यानी काली खांसी की कुछ कॉम्प्लिकेशंस यानी पेचीदगियां बता रहा हूँ। नंबर 1, काली खांसी की वजह से नमूनिया भी हो जाती है। नंबर 2, दिमाग की सोजिश हो जाती है। नंबर 3, नाक से जरियान खून यानी नक्सीर भी फूट जाती है। नंबर 4, कान के दरमियानी हिस्से में सूजन हो जाती है। नंबर 5, फेफड़े फैल जाते हैं। नंबर 6, शदीद उल्टियाँ, जिसकी वजह से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। अब मैं आपको काली खांसी की तशखीस के लिए कुछ टेस्ट बता रहा हूँ। नंबर 1, इस बीमारी में हूप की आवाज़ पैदा होती है, जो इस बीमारी में मेन अलामत है। नंबर 2, मरीज का लुआब टेस्ट करने पर जरासीम का पता चलता है। नंबर 3, खून का मुआयना CBC करवाने पर सफ़ेद सेल्स की तादाद ज़्यादा होती है। नंबर 4, चेस्ट एक्सरे करवाने पर फेफड़ों की हालत का पता लगाया जाता है। अब मैं आपको हुपिंग कफ यानी काली खांसी की बेहतरीन ट्रीटमेंट बता रहा हूँ, होम्योपैथी में बेहतरीन रेमेडीज के साथ। होम्योपैथी में हुपिंग कफ यानी काली खांसी की सबसे बेहतरीन मेडिसन पेरिटोसन है। इसके साथ आप एंटमटाट भी अलामात के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखें, तमाम होम्योपैथिक मेडिसिन अपने माहिर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक इस्तेमाल किया करें, ताकि आपको अच्छे रिजल्ट मिलें। उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप हर किस्म की कंसल्टेशन हासिल कर सकते हैं। आखिर में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सो काइंडली बिल का बटन दबाएं और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप आसानी से देख सकें। इसके साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।